हेलो गाइस, तो आज हम जेनिथ वाटरफॉल को एक्सप्लोर करेंगे। तो हमने सबसे पहले दादर सेंट्रल से खोपोली के लिए लोकल ट्रेन पकड़ लिया और पहुंच गए खोपोली। खोपोली रेलवे स्टेशन से आपको ऑटो भी मिल जाएगा। अगर आप पैदल जाना चाहते हैं तो आप पैदल भी आधे घंटे में पहुंच सकते हैं। हम लोग पैदल ही मज़े करते हुए निकल गए और रास्ते से सामने के पहाड़ का व्यू बहुत ही अच्छा दिख रहा था। बादलों से घिरे हुए पहाड़ और बीच से निकल रहा वाटरफॉल। आप जब जेनिथ वाटरफॉल की तरफ आएंगे तो आपको एक मंदिर दिखेगा। मंदिर से आपको मुड़ना पड़ेगा। मंदिर से आगे जाने पर आपको नहर मिलेगा जिसमें वाटरफॉल का पानी आता है। तो फाइनली हम वाटरफॉल के पास पहुंच गए, जैसे आप देख सकते हैं।